बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में आपने बेस्ट फोस्टर पेयर, हैरत अंगेज़ फोस्टर पेयर जो है वो आपको से शेयर कर रहा हूँ। लबर्ड का पेयर है और माशाल्लाह कनौर के 4 बच्चे पाल रहे हैं और 2 बच्चे इन्होंने अपने भी पाले थे, वो सेल्फ हो गए हैं जल्दी, क्योंकि लबर्ड जल्दी सेल्फ हो जाते हैं और कनौर को थोड़ा टाइम लगता है। और इन्होंने ये देखें सारे बच्चे पाले हैं खुद ही और बहुत अच्छी फीड करवा रहे हैं अभी तक। देखें माशाल्लाह बहुत अच्छे 4 बच्चे कनौर के बच्चे ये लबर्ड पेयर पा रहे हैं। पेड़ भी आपको मैं